तो दोस्तों ये है हमारे यहाँ पे हिटाची का काम चल रहा है। ये जो कैनाल है ना, उसके नीचे से जो पाइपलाइंस बनी हुई थी सीमेंट की, वो रिपेयर हो रहा है। जो पुराने यानी कि 35 साल या 40 साल होंगे, जो बना हुआ था वो तोड़ के नया बना रहे हैं। ये देखिए पूरा कैनाल बंद कर दिया है और पानी की दिक्कत हो रही है सब खेडूत भाइयों को। लेकिन क्या करें, अब पुराना हो गया तो उसे रिपेयर भी करना ही पड़ता है। तो चलिए बाय।